अल्हसल महमद महमद कमा सल तब्रीम वल्ब्रीमद मजीद अल्लम्बारक महमदम वला महमद कम बारक तालब्रीम वालाब्राहीम कामी बसमल रामीम ग्लोबल सर्च पॉडकास्ट पर डॉक्टर नासिर बेग के साथ आपकी खदमत में हाज़िर हैं असल नबी करीम सल्ह वसलम की कदस तमाम इंसानियत के लिए मशा है सीरतनबी सहती दुनिया तक हिदायत का सरचश्मा है जिससे आज तक करोड़ों लोग फैजियाब हो चुके और आखरत तक फैज़ियाब होते रहेंगे आज बारा रबी अव्वल है सरवर कायनात हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्हुल वसलम का योम विलादत है मेरी ख्वाहिश थी कि मैं इस हवाले से एक प्रोग्राम करूँ कुछ कहूँ लेकिन कुछ नदामत थी कि मेरी औकात नहीं है कि आप सल्हु वसलम की ज़ा अकदस के बारे में कुछ कह सकूं? एक नज़र अपने आमाल पर पड़ती है तो सर नदामत से झुक जाता है लेकिन फिर अल्लाह सुबहाना तला से दुआ की उनसे मदद मांगी, रहनमाई की दरख्वास्त की और लिखना शुरू किया तहरीर खुद ब खुद शुरू हुई और खुद ही एक शक्ल इख्तियार कर गई फिर सोचा कि आप सल अल्लाह वसलम की सीरत का नूर तो आबोताब से गुजश्ता पंद्रह सौ बरस से चमक रहा है हम आज उससे कितना इस्तः करते हैं उस पर कितना अमल करते हैं आज इस अफरा तफरी के दौर में आज इस फरेब और धोखे के दौर में आज इस फितने के दौर में हम जो खुद को मुसलमान कहते हैं सीरत नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कितना अमल करते हैं हम जो दीन और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के नाम पर जान देने और लेने के दावे भी करते हैं जब उनकी सीरत अकदस पर अमल करने की बारी आती है जो हिस्सा हमें पसंद होता है जो अमल हमारे मुफाद में होता है उसे तो हम अपना लेते हैं लेकिन जिसमें मेहनत दरकार होती है किसी कुर्बानी का तकाजा होता है या किसी नुकसान का अंदेशा होता है उसके लिए हम हीले बहाने तराशने लगते हैं को दलील पेश करते हैं तावीलात के पीछे छुपते फिरते हैं ये दोरा मार अपनाए हम जाती तौर पर तो शायद जुजवी कामयाबियों के दावेदार हो सकें, लेकिन मजमू तौर पर हमारे नसीब में खसारे के सिवा कुछ नहीं ऐसे मौके पर इकबाल का एक शेर याद आता है कि की मोहम्मद सल्ला वसलम से वफातू ने तो हम तेरे हैं कि मोहम्मद से वफा तूने तो हम तेरे हैं ये जहां चीज है क्या लौह कलम तेरे हैं लेकिन हम लोग सेलेक्टिव हैं तो मैंने सोचा कि क्यों ना आज सीरत नबी अलैहि वसल्लम के उन पहलुओं पर बात करने की जसारत करूं जिनसे रहनुमाई हासिल करने में जिनको फॉलो करने से हम कन्नी कतराते हैं पैमाना मैं खुद था इर्द गिर्द के लोग थे आज का माशरा था और सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम थी मैंने एक फ़हरिस्त तरतीब दी और सोचा कि वो फहरिस्त आप सबके साथ उस पर गुफगू करूं, आपके साथ शेयर करूं और आपकी राय भी इस बारे में जानूं कि जनाब आपका क्या ख्याल है कि क्या ये वो पहलू हैं या आपके लिए वो पहलू मुख्तलफ हैं जिनसे जिनको हम उस तरीके से मुकमल तौर पर ना तो अमल करते हैं उन पर ना उनको फॉलो करते हैं और गुफ्तू के जिस तरह एक बार ने फिर मुझे याद आया कि गुफ्तार का तो ये गाजी था किरदार का गाज़ी बन न सका तो आइए मैं आपके साथ शेयर किया देता हूँ पहला जो नुकता मेरे जहन में आया वो ईमान बिल्ला था कि अल्लाह पर ईमान सबसे पहला सवाल खुद से करने का यह है कि क्या हम अल्लाह सुबहान ताकई में ईमान रखते हैं जैसा कि नबी करीम सल्ला वसलम का था जैसा ईमान उन्होंने हमें रखने की हिदायत की थी ऐसे मौके पर अशफाक साहब की एक बात याद आती है कि हम अल्लाह को तो मानते हैं अल्लाह की नहीं मानते क्या हमारा ईमान नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के किसी अदना से अदना सहाबी के भी उस जस, उसके भी बराबर है अल्लाह सब पर ईमान बस नाम का है या जैसे मैंने पहले अर्ज किया सिलेक्टिव है जहां हमें लगे कि कुछ ऐसा नुकसान होगा जिससे हम खाइफ हों तो ये फैसला हम अपने हाथ में ले लेते हैं चाहे वो अल्लाह के तहकाम के मुनाफी हो और दिल में कोई मनतिक दलील तराश कर अपने आप में सुरखरू हो जाते हैं या किसी हिरस में मुबतला होकर किसी की हक तलफी करते हैं तो फिर ईमान बिल्ला कहा जाता है कोई नहीं देख रहा बाद में देख लेंगे मुझे ऐसे में गजवाए तबूक का एक वाक़ याद आता है कि हजरत बकर सिद्दीक रजी अल्लाह ताली गजवाए तबूक के मौके पर अपने घर का तमाम साजो सामान लेकर गए इसमें चार सौ दीनार थे और एक हथियार भी शामिल था गजबाए तबूक इस्लामी तारीख का एक अहम वाक़ा था जिसमें मुसलमानों को शदीद गर्मी और वसायल की कमी का सामना था इस मौके पर मुसलमानों को लश्कर की तैयारी के लिए माली मदद की जरूरत थी नबी करीम सल्ला वसल्लम ने मुसलमानों से जिहाद के लिए अतियात तलब किए तो हज़रतबकर रजी अल्लाह ताला ने अपना सारा मालो इसबाब वो लेकर आए और नबी करीम सल्ह वसल्लम के कदमों में रख दिया नबी करीम सफ़सार किया कि अबू बकर अपने घर वालों के लिए क्या छोड़ कर आए हो इस पर हज़रतब्बकर सद्दीक रजी अल्लाह तुने जवाब दिया कि अल्लाह और उसका रसूल ही उनके लिए काफ़ी है अब ये सोचने की बात है ये तो छोड़िए ऐसा नहीं इसका अशर अशीर भी नहीं मुझे आप बताइए क्या इस तरह के ईमान की पुख्तगी है हम लोगों में अशर अशीर भी चलें तो सबसे पहली चीज मेरे ख़्याल में हमारा वो ईमान वो अल्लाह पे उस तरीक़े का ईमान ही नहीं है तो वो ईमान को पहली बात है मेरा ख्याल है मज़बूत करने की ज़रूरत है कि मैंने अपना जब एक कथारसिस किया तो मुझे अपने अंदर ये चीज़ें दिखाई दी और मैंने सोचा मैं आपके साथ भी मैंने बताया माशरा इर्द गिर्द के लोग करीबी लोग तो ये पहली चीज़ जो मुझे समझ में आती है वो अल्लाह पर ईमान है इसके बाद वो इबादत हैं जो अरकान इस्लाम हैं जिनका हुक्म अल्ला सुबहान दिया है हम पर फ़र्ज़ हैं और सीरतनबी सल्ला वसलम का अहम तरीन सबक है मसला नमाज है बीमारी की हालत में भी छोड़ने की इजाज़त नहीं है नमाज की पाबंदी बहुत ज़रूरी है रोज़ा है अल्लाह सुबहान हैं मेरे लिए है मैं इसका जर देता हूँ फिर हसब इस्त जक़ात है और हज है ये इबादत मेरे नज़दीक वो मश्क हैं वो कसरत हैं वो रियाजत हैं जो हमारे ईमान को मजबूत करती हैं उसे पुख्ता करती हैं किस लिए ताकि हमारे अमाल अल्लाह के तकाम और सीरत मुस्तफ़ा सल्हु वसम के मुताबिक हो जाए असल मैदान हमारी रोज़मर्रा की ज़िंदगी है हमारे अमाल हैं हमारे मामलत हैं अब अगर हम इन आबादात से फ़ायदा ये होता है कि आपका ईमान मज़बूत होता है और आपको अपने अमाल और अपने मामला अल्लाह सुबहाना तै के अहकाम और सरत नबी सल वसलम के मुताबिक ढालने में मदद मिलती है अब उन अमाल मामलत में सरत नबी सल वसलम की रोशनी में वो कौन से अमाल हैं जो कलीदी हैसियत के हामिल हैं जिनमें खोट हो कोताही हो तो बाकी मामला का बर्बाद होना तय है जो बुनियाद हैं जिनके ऊपर बाकी मामला बाकी अमाल की इमारत खड़ी होती है मेरे नजदीक वो क्या आइए जरा उनके ऊपर भी निगाह डाल लेते हैं जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसलम ने दावत का आगाज किया ना तो इबन अब्बास रजी अल्लाह तु बयान करते हैं कि जब यह आयत नाजिल हुई अल्लाह ने नाजिल की हजरत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु सल वसल्लम पर के अपने करीबी रिश्तेदारों को डराएं। ये नाजिल हुई तो नगपाक सल्ला वसलम बाहर शरीफ लाए और सफ़ा पर चढ़कर आवाज़ देने लगे बनु फहर बनु अदी आपने कुरश के कबीलों को आवाज़ दी हती कि वह सब जमा हो गए अगर कोई आदमी खुद नहीं आ सकता था तो उसने अपना कोई नुमाइंदा भेज दिया था कि वो देखे कि क्या मामला है चुनाची अबू लहब और कुरैशी भी आ गए आप वसल्लम ने फरमाया मुझे बताओ अगर मैं तुम्हें बताऊं कि इस पहाड़ के पीछे से एक लश्कर आने वाला है एक दूसरी रिवायत में है कि फरमाया कि अगर मैं तुम्हें यह कहूं कि इस वादी के पीछे एक लश्कर है जो तुम पर हमला करने वाला है क्या तुम मुझे सच्चा समझोगे उन्हें कहा जी हां क्योंकि हमने आपको सच्चा ही पाया है आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया मैं सख्त आजाब से जो तुम्हारे सामने आ रहा है तो मैं डराता हूं इस पर लहाब जो है उसने कुछ बुड़बुड़ बुड़ की उसने कुछ गलत अल्फाज इस्तेमाल किए तो उसके बाद फिर अल्लाह ताला ने यह सूरत नाजिल फरमाई कि लहाब के दोनों हाथ टूट गए और वह बर्बाद हो गया अमाल को सुधारने के लिए जो आगाज है ना जी वो सच से है सच पहली सीढ़ी है कोई खौफ कोई हिरस कोई मसलहत कुछ भी अगर आपको सच बोलने से रोक रहना अगर आप सच नहीं बोलते तो आप यकीन कीजिए कि बाकी मामला बहुत दूर भाग जाएंगे आपसे ये पहली सीढ़ी है इस पे कदम रखेंगे तो बाकी जगहों तक पहुंचेंगे ये अपने आप से जंग है बड़ी कंटिन्यू स्ट्रगल है जी ट्राई कोशिश कीजिए सच बोलने की आज से आगाज़ कीजिए कोशिश कीजिए कि नहीं मैं सच बोलने की कोशिश करूँगा आज का तो हम ऐसे ही झूठ बोल देते हैं कि पूछे कहाँ हो किसी जगह पहुँचना है भी घर से नहीं निकले होते बस मैं पांच मिनट दूँ इस झूठ की क्या ज़रूरत है आदतन झूठ बोलते हैं कभी खौफ के मारे किसी चीज़ का इतराफ़ कर लिया तो क्या होगा अल्लाह पे ईमान सच बोलिए मत धरिए उसके कॉन्सिक्वेंसेस होंगे लेकिन आखिर ईमान का तकाजा है ये पहली सीढ़ी है ये बुनियाद की पहली ईंट है दूसरी है जी अमानत दारी नबी करीम अलैहि वसल्लम वही से पहले कुरैश में सादक और अमीन मशहूर थे सिद्ध की बात तो हो गई अब जरा अमानत दारी की बात भी करते। मैं अमानत की तारीफ ऐसे करता हूं कि अमानतें मेरे नज़दीक दो तरह की होती हैं एक वो जिन पर आपको हक दिया जाता है आपको उनका अमीन बनाया जाता है यानी वो आपकी हैं हलाल हैं लेकिन उनके इस्तेमाल के लिए अल्लाह सुबहाना तौ ने और सीरत मुस्तफ़ा सल्हु वसलम ने कुछ जवाब वाजे किए हैं इसकी मिसाल जैसे जिसम है अल्लाह की अता की हुई चीज़ है मैं इसका अमीन हूँ इसको उन हदूद में रहकर इस्तेमाल करूँ तो ठीक है वरना खयानत है कोई उहदा है वो एक अमानत है उसमें खयानत ना हो अल्लाह सुबहान अता किया हुआ वक्त है ये भी अमानत है इल्म है फ़न गुफ्तु है जहानत है हुसन है ताकत है ये सब अमानतें हैं अल्लाह सुबहान इसमें खयानत ना हो यानी हर वो चीज़ हर वो शख्स हर वो शे जिसका मैं अमीन हूं वो मेरी जिम्मेदारी है उसमें खयानत नहीं करनी दूसरी वो चीज़ है जो मेरे पास अमानतन रखवाई जाए मैं उसका भी अमीन हूं लेकिन उस पर मेरा हक नहीं है वहां पर तो इस्तेमाल करने का हक था लेकिन एक लिमिट दी हुई थी यहां पर तो आप इस्तेमाल कर ही नहीं सकते मैं बस कस्टोडियन बना दी हूं ये तुम्हारे पास है ये तुमने आगे किसी को पहुंचानी है जब तक कि अगला तुम तुम्हें कॉन्टेक्ट नहीं करता अब उसमें भी खयानत ना हो किसी का हक ना मारा जाए बुक्स पर काबू रखू हिर्स पर काबू रखू ये अमानतदारी बहुत जरूरी है जी तीसरी चीज मेरे नजदीक जी दयानतदारी है कारोबार में मामला में मुलाजमत में रिश्तेदारियों में आप कम तोलते हैं एक चीज दिखाकर दूसरी चीज बेच देते हैं दफ्तर में जाकर काम नहीं करते किसी से एक चीज का आपने कॉन्ट्रैक्ट किया है आपने एक चीज का उनसे वादा किया है आप उसको पूरा नहीं कर रहे आप ध्यानदार नहीं है आप रिश्तों में ध्यानदार नहीं है बदद्यानत आदमी तभी हो सकता है जब उसमें पहले बयान किए किए गए दो अमाल जो हैं उनमें कोताही करेगा आज हमारे माशरे में दुकानदार से लेकर बड़े से बड़े कारोबारी तक और छोटे से छोटे मुलाजिम से लेकर बड़े से बड़े हुक्मरान तक सभी में जो दयानत का फगदान देखने में मिलता है जबकि नबी करीम सल वसलम ने तो हमें मिसाल सिर्फ और सिर्फ दयानत को अपनाने की मिलती है वही से पहले भी उनके ऊपर इतना अहतम किया जाता था वो माल लेकर जाते थे हजरत खदीजा रजी अल्लाह तह का तो मालूम था कि इससे ज्यादा दयानत इंसान कोई नहीं है हम लालच में आ जाते हैं हिरस में आ जाते हैं और दयानत से फिर जाते हैं पैसा बहुत बड़ी चीज बन गई है तो ये दारी मेरे नज़दीक तीसरा पहलू है चौथा पहलू मेरे नज़दीक अदल है सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हमें अदल करना सिखाती है और जरूरी नहीं कि अदल आप बतौर काजी ही अंजाम दें जब बनू मखजूम की एक खातून ने चोरी की और उसके कबीले ने रियायत तलब की लेकिन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर ये मोहम्मद की बेटी फातमा भी होती मैं तब भी इसका हाथ काट देता बराबर इंसाफ नाफिज करता इस तरह का अदल इस तरह का इंसाफ मामला यह है कि हर कोई जो बाख्तियार है उसे रोज ऐसे मराल से गुजरना पड़ता है उसे रोज अदल कायम करना पड़ता है किसी को तरक्की देनी है किसी को नौकरी देनी है बच्चों के साथ मामला हैं क्या उनमें अदल कर रहे हैं काम ले रहे हैं अदल से कोई दबाव तो नहीं है कोई खौफ तो नहीं है कोई लालच तो नहीं है ऐसा जो मैं अदल करने से रोकता है किसी को अदल से महरूम करना दरअसल जुल्म है और ऐसे में हजली करमल वजह का एक कॉल याद आ रहा है कि माशरा कुफर पर कायम रह सकता है जुल्म पर नहीं अदल कायम कीजिए अपने रोजमर्रा के मामला में अदल कीजिए जब भी आपके पास कोई ऐसा मामला हो जहां आपको अदल कायम करना हो इंसाफ करना हो तो बिला खौफ वतर बिला हिस्स बिला किसी अपने जाती फायदे के जो सही है उसको सही कहिए जो गलत है उसको गलत कहिए किसी की हक तलफी ना कीजिए इससे बड़ा जुल्म कुछ नहीं होता और हर कोई जो इतना सा भी बाख्तियार है उसको अदल कायम करना पड़ता है पांचवा जी सब्र और रहम जो रहम दिली है नबी करीम अलैहि वसल्लम को तमाम जहानों के लिए रहमत बनाकर भेजा गया मुख्तलफ हालात में वो मिसाल मिलती है कि नबी पाक जैसा दिल नहीं था मुख्तलिफ मैं आपको मिसालें दे देता हूँ बच्चों के लिए रहम वो बच्चे के रोने की आवाज़ सुनकर नमाज मुख्तसर कर देते थे फरमाया मैं नमाज को लंबी करने का इरादा करता हूँ लेकिन जब बच्चे के रोने की आवाज़ सुनता हूँ तो उसे मुख्तर कर देता हूँ कि उसकी माँ को तकलीफ ना लू जानवरों के लिए रहम एक शख्स को ऊँट पर उन्होंने ज... ज्यादा बोझ लादने पर डांटा और फरमाया इन गूंगे जानवरों के बारे में अल्लाह से डरो और एक बार परेशान ऊंट को तसल्ली देने के लिए बाग में दाखिल हुए थे मामला यह है कि ये ये वो आप खुद सोच लीजिए फिर मक्का फतेह मक्का के मौके पर माफी दी इंतकाम की बजाय उन्होंने आम माफी का ऐलान किया फरमाया जाओ तुम आजाद हो उन लोगों को जो उन पर जुल्म करते थे उनकी जान लेने के दर पे थे अबू सुफियान के घर को दारुल दारुलमान करार दे दिया फिर दुश्मनों के लिए दुआ की ताइफ में उनके इनकार के बाद जब उन्होंने संग बाशी की उन्होंने नबक सल्लम को जख्मी किया तो नबक सल्लम ने उनकी तबाही की दुआ नहीं की उसकी बजाय हिदायत की दुआ की इससे बड़ी रहमदिली और क्या हो सकती है मामला कुछ यूं है जी के ये कुछ चीजें मैंने ना बहुत थोड़ी सी ये पांच-छह चीजें गुजारिश की हैं सीरत मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो सारी की सारी कुल कायनात के लिए हिदायत का चश्मा है लेकिन इस फितना अंगेज दौर में जहां खुद को अपने आप को सीधा करना अपने आप की असलाह खुद की असलाह सबसे मुश्किल काम है मैंने अपने लिए कम से कम ये कुछ स्टार्टिंग पॉइंट्स सेलेक्ट किए हैं एक ऐसी बुनियाद जिसके ऊपर नबी की पैरवी की बाकी इमारत तमीर की जा सकती है आप मुमकिन है इससे इख्तराफ करें आप हो सकता है कुछ मुख्तल अमाल का इंतखब करें लेकिन मेरे लिए ये कुछ स्टार्टिंग पॉइंट्स थे ये बुनियादी पॉइंट्स थे तो मैंने सोचा कि मैं आपकी खिदमत में पेश करता चलूँ जस्ट अ फूड फॉर थाट के असल में सेलिब्रेट करना खुश होना दुआएं करना ये तो है ही है लेकिन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को हमें ये अमाल करता देखकर शायद ज़्यादा ख़ुशी होगी शायद का यकीनी तौर पे ज़्यादा खुशी हो कि मेरा ये बंदा मेरा ये उम्मती, मेरी सीरत पर चल रहा है तो दम में मैंने ये आ, आपकी खिदमत में ये कुछ आ, मेरी ऑब्जरवेशन्स दी ये शेयर की हैं आपका इस बारे में क्या राय है आप क्या सोचते हैं हो सकता है मुझसे मुख्तलिफ हो आप ना नाग्री करते हों तो मुझे ज़रूर बताइए कॉमेंट्स में और मैं मुंतज़र रहूँगा अपना बहुत ख्याल रखिएगा महम्मद वलाल महमद इनक़मा सलिल अल्लाह वलालब्राहीम कामीदब्बारक महमद वलाल महमद कबाबारक तालब्रीमालब्रैम कहा मजीद जजाक खैर